तो हेलो फ्रेंड, वेलकम टू स्लोअर चैनल। आज की इस वीडियो में हम कुछ फनी गेम खेलने वाले हैं। गेम ये रहेगा कि मेरे पास 4 पर्चे हैं और इसमें जानवर का नाम लिखा हुआ है और मैं इस पर्चे को सभी को एक एक दूंगा। क्या बात कर रहे हैं? और जिस पर्चे में जिस जानवर का नाम लिखा रहेगा वो उस जानवर का आवाज निकालेंगे और जिसका आवाज सबसे बेटर रहेगा उसको मिलेंगे 500 रुपए। तो क्या आप लोग गेम खेलने के लिए तैयार हैं? तो चलिए गेम को शुरू करते हैं। तो सबसे पहला पर्चा जाता है इनको। देखिए आप में क्या लिखा हुआ, किस जानवर। तो चलिए आप कुत्ता का आवाज निकालिए। यहाँ पर आइए आप। चलिए कुत्ता का आवाज निकालिए। भा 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 कुछ कसकर निकाल। भा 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 भा। तौबा तौबा तौबा, थारा मूड खराब कर दिया। चलो अब आपका टाइम हो गया खत्म। तो अब दूसरा पर्चा जाता है इन भाई साहब को। देखिए आप में क्या है। बिल्ली। बिल्ली। तो आप यहाँ पर आके बिल्ली की आवाज निकालिए। बस कुछ जी जान से निकाल। चलिए ठीक है, आप जाइए वहाँ पे। अब तीसरा पर्चा जाता है इन भाई साहब को। यहाँ पर आ जाइए। बकरा। चलिए आप कुछ सुनाइए। फिर तो फ्रेंड बताइए इन दोनों में से किसका आवाज सबसे बेटर लगा। आप कमेंट में बताइएगा, उसी हिसाब से हम रहा नहीं जाता, तड़प ही ऐसी है। फ्रेंड बताइए इन तीनों में से किसका आवाज सबसे बेटर था, उसी को मिलेगा 500 रुपए। तो ये रहा 500 रुपए। आप कमेंट करके बताइएगा इनमें से किसका आवाज सबसे बेटर रहेगा, उसी को मिलेगा ये 500 रुपए। तो आज के लिए इतना ही बस।